ओम। आज हम बात करेंगे गले की एक्सरसाइज के विषय में। गले में जो गल ग्रंथि है उसकी हम एक्सरसाइज नहीं कर पाते, जो कि पाचक रस बनाती है T3 T4, और इसकी एक्सरसाइज ना करने से आप कहें थायराइड रोग हो जाता है, क्योंकि जो T3 T4 जो बनता है वो अच्छे से नहीं बन पाता, तो थायराइड हो जाता है। किसी को हकलाना है तो तलाना है, जो हकलाना हो जाता है तो तलाना, और गले में खराश हो जाती है, खांसी हो जाती है, उनमें इस उज्जाई प्राणायाम का बहुत अधिक लाभ है। अतः इस उज्जाई प्राणायाम का आप सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम इसका अभ्यास कीजिए और फिर आप परिणाम देखिए। आइए एक बार उज्जाई प्राणायाम देखें। गले का संकुचित करके और फिर गले से श्वास खींचा जाता है ऐसे। इसमें मैंने गले को संकुचित करके श्वास खींचा और फिर इसको दाईं नासिका दबा करके बाईं से निकाल दिया। इस प्रकार 10-10 और 20-20 राउंड आपने उज्जाई प्राणायाम के करने हैं। एक बार फिर देखिए। यानी गले से श्वास खींचनी है, गले को संकुचित करके गले से श्वास खींचनी है ऐसे। इसको फिर इस प्रकार लंबा करके गले से श्वास, इसको समझ करके चले कि गले को संकुचित करके गले से श्वास लेनी है। खांसी भी उठ सकती है, खांसी तो कोई दिक्कत नहीं, आप खांसिए लेकिन उज्जाई प्राणायाम कीजिए, फिर आपको परिणाम मिलेंगे। ना गले की खराश रहेगी, ना खांसी रहेगी, ना थायराइड रोग रहेगा, आप ठीक होते चले जाएंगे। ओम।